हे गाइस, अगर जियो 5G की बात करते हैं जो है इंडिया में रोल आउट कर दिया गया। नॉर्मली आपको मालूम होगा कि आज जो है यानी 29 अगस्त को जो है AGM हुआ यानी एनुअल जनरल मीटिंग हुआ, जिसमें कि अंबानी जी की तरफ से जो है कहा गया है जियो 5G जो आपको इस दिवाली यानी अक्टूबर में जो है आपको यह 4 शहरों में देखने को मिलेगा, जिसमें कि दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता जो है इसमें आपको देखने को मिलेगा। उसके साथ जो है अगर आप चाहते हो कि ऑल ओवर द इंडिया यानी एक एक गाँव, शहर, तहसील, ताल्लुक सब जगह जो है आपको दिसंबर के 2023 में जो है देखने को मिलेगा। तो खैर लॉन्च होने दीजिए, एक्सपीरियंस कैसा रहता है देखते हैं। तो इस तरह की लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए काम करना नीचे सब्सक्राइब बटन दबा देना। थैंक यू।